हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आप लोगों के साथ सिरके वाली प्याज की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, वो भी बिना किसी आर्टिफिशियल कलर या केमिकल के। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने 200 ग्राम छोटे वाले प्याज यानी कि बेबी ओनियंस ले लिया है। फिर उसे छीलकर अच्छी तरह से धो लिया है। अब इसमें दोनों तरफ से ऐसे स्लिट लगा देंगे। ऐसा करने से जो सिरके वाला लिक्विड है प्याज के अंदर अच्छी तरह से अब्जॉर्ब हो जाएगा। एक पैन में एक कप पानी बॉईल कर लेंगे और उसमें हाफ कप सिरका भी ऐड कर देंगे। आप चाहे तो सिरके को बाद में डायरेक्ट बॉटल में भी ऐड कर सकते हैं। अब उसमें ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून सॉल्ट और 2 टेबलस्पून शुगर। अब इसमें एक छोटे साइज का बीटरूट या आधा बीटरूट को अच्छी तरह से छील काट कर ऐड कर देंगे। इसमें ये एक अच्छा फ्लेवर और साथ में कलर दोनों देगा। बीटरूट को भी आप सिरके वाले प्याज के साथ इंजॉय कर सकते हैं, ये भी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। बीटरूट ऐड करने के बाद 2 से 3 मिनट के लिए कुक कर लेंगे और फिर इसे कम्प्लीटली ठंडा कर देंगे। फिर इसे ऑनियन में डालेंगे। आप इसे पहले डालेंगे तो ऑनियन ख़राब हो जाएंगे, इसीलिए इसे पूरी तरह से एकदम ठंडा करके तब इसे ऑनियन में डालेंगे। अब एक सूखे साफ एयर टाइट कांच के बॉटल में मैंने ऑनियंस को डाल दिया है। फिर इसमें सिरके वाला लिक्विड भर देंगे। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे 1 इंच अदरक लच्छे में काटकर या जुलियन में काटकर। फिर 2 से 3 हरी मिर्च स्लिट करके भी साथ में डाल देंगे। और फिर इसमें मैंने 5 से 7 गोल मिर्च, छोटा टुकड़ा दालचीनी का और 2 से 3 लौंग भी ऐड कर दिया है फ्लेवर के लिए। अब इसे बंद करके पूरे 24 घंटे के लिए इसे रख देंगे। अब देखिए 24 घंटे के बाद इसका कलर, ओनियन ने वेनेगर को एकदम अच्छी तरह से अब्जॉर्ब कर लिया है। इसे आप फ्रिज में स्टोर करके इंजॉय करें, ये काफ़ी लंबे समय तक ख़राब नहीं होते हैं। और जब इसमें प्याज ख़त्म होने लगे तो इसमें फ्रेश प्याज डाल दें। आप काफ़ी लंबे टाइम तक इस लिक्विड को यूज़ कर सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। आई होप मेरी ये रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और अगर रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर और अपने चैनल इट्स को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, और तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।